अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल डाइनिंग सीक्रेट्स। जी तो व्यूअर्स, आजकल सर्दियाँ चल रही हैं और जो बच्चों की माएँ हैं वो बहुत परेशान रहती हैं। खांसी है जी, बलगम वाली खांसी है, नाक बह रही है बच्चों की। तो आज की वीडियो जो है उन माओं के लिए है, तो जिन बच्चों की नाक बहती है उन लोगों के लिए, और जो खांसी और बलगम का इलाज है उसके लिए बहुत ही मुफीद और शर्तिया इलाज है। बस आपको एक दफ़ा करना है और चीज़ें जो है वो आपके घर में भी मौजूद होंगी। अगर ना मौजूद हो तो पंसारी की दुकान से जो है वो इजीली अवेलेबल हो सकती हैं। जी तो व्यूअर्स, ये मैंने ले लिया है सुहागा। ये आपको पंसारी की दुकान से इजीली अवेलेबल हो जाएगा। पाउडर शेप में अगर आप लेना चाहें तो वो भी मिल जाएगा, इस तरह भी मिल जाएगा, लेकिन हमें जो रिक्वायर्ड है वो पाउडर की शेप में चाहिए। उसके बाद ये काली मिर्च है, इसको मैंने पीस लिया है, ठीक है। उसके बाद ये मेरे पास है शहद। शहद जो है वो आपका खालिस होना चाहिए, और खालिस शहद की क्या निशानी है उसके लिए वीडियो में डाल चुकी हूँ, लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए जी, सबसे पहले जो सुहागा है हमने उसको पाउडर करना है अपने इस चट्टू वट्टे में। जी तो व्यूअर्स, इसको साफ़ सुथरे जो मलमल का कोई भी आप कपड़ा ले लें उसमें आपने इसको छान लेना है, बहुत बारीक कर लेना है, क्योंकि ये मेल्ट भी नहीं होता मुंह में और बच्चे जो हैं इसको आसानी से फिर निगल सकते हैं। तो व्यूअर्स, ये पाउडर जो सुहागा है वो हमने कर लिया है, और देखिए आप थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी है जो आपने लेनी है। ये मैंने सुहागा ऐड किया है, अब मैं इसके साथ जो काली मिर्च जो है वो ऐड कर ली है, और साथ इसमें हमने हनी ऐड कर लेना है, ठीक है। हनी ऐड करके हमने इसको कर लेना है अच्छे से मिक्स। और शहद तो वैसे भी तिब नबवी में हदीस है कि यानी कि मौत के अलावा हर बीमारी की जो है वो शिफा है, और तो घर में लाजमी होना चाहिए, और तकरीबन हर घर में ये होता है। और काली मिर्च भी हर घर में होती है। सुहागा जो है वो पंसार की दुकान से इजीली अवेलेबल होगा। तो आप इन तीनों चीज़ों को मिक्स करके अपना जो बच्चा है फिंगर की मदद से हाथ आपने धो लेने हैं, वॉश कर लेने हैं। तो बच्चे का जो ज़ुबान है उस पर आपने लगा देनी है, ताकि बच्चा जो है उसको ईजिली इंजॉय करके चाट ले, ठीक है। और इंशाल्लाह एक हफ्ते में जो है वो आपके बच्चे की खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, जो बलगम है वो भी, और बच्चे की नाक बहना भी ख़त्म हो जाएगी। इसी के साथ साथ मेरे चैनल को कीजिए सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और कमेंट। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।